कोरोना को हर सर्दियों में खांसी जुकाम होता था, तो हमने श्री आशुतोष महाराज आयुर्वेदिक फार्मेसी का संजीव का च्यवनप्राश दिया। तो च्यवनप्राश से बेटे क्या फायदा हुआ? मुझे खांसी जुकाम नहीं हुआ दोबारा। अब खांसी जुकाम होता कि नहीं होता? नहीं होता। तो ये है बच्चों के लिए बहुत, ये इम्यूनिटी बूस्टर है। सर्दियों में होने वाली खांसी जुकाम में बहुत लाभ करता है। तो जो लोग खांसी जुकाम जिन बच्चों को होता है, तो आधा चमचा गर्म पानी में घोल करके देने से ठीक हो जाता है इतने बच्चे को। अगर इससे छोटा हो तो हम चमचे का चौथा हिस्सा देते हैं। तो इसको उपयोग करो, इसके लाभ प्राप्त करो और बच्चे की हेल्थ ठीक रहती है। इसमें विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है च्यवनप्राश में, जिससे कि बच्चों को बार बार जुकाम नहीं होता और खांसी नहीं होती। तो इसका लाभ प्राप्त करें, संजीविका के स्टॉल से मिल जाता है च्यवनप्राश।